ज़्यादा जम्भाई लेने की आदत पर अक्सर बोला जाता है कि नींद पूरी नहीं हुई, लेकिन जम्भाई आने के और भी कई कारण हो सकते हैं। मस्तिष्क में ऑक्सीजन का बहाव कम और कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा होने पर फेफड़ों की समस्या हो सकती है। ऐसे में जम्भाई आने पर मस्तिष्क में ऑक्सीजन का फ्लो बढ़ता है और लंग्स से खराब हवा निकलने में मदद मिलती है। कुछ लोग दावा करते हैं कि तनाव बढ़ने पर मस्तिष्क का टेम्परेचर बढ़ता है, ऐसे में जम्भाई आती है। इस प्रक्रिया के दौरान हमें ऑक्सीजन की पर्याप्त मात्रा मिलती है, जिससे दिमाग ठंडा होता है। ऐसा भी बोला जाता है कि एनर्जी की कमी होने पर थकावट होती है। इसी स्थिति में बॉडी में एनर्जी लेवल बढ़ाने के लिए ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए जम्भाई आती है। कई बार कुछ दवाइयों की साइड इफ़ेक्ट की वजह से भी जम्भाई आती है। ऐसा माना जाता है कि बहुत ज़्यादा जम्भाई आने का संबंध हार्ट प्रॉब्लम से हो सकता है। शरीर में ऑक्सीजन की कमी होने पर ब्लड पंप करने के लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। इससे हार्ट अटैक का खतरा बढ़ जाता है। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें।